गाइस वेलकम टू माय अनदर वीडियो। एंड गाइस आज का जो वीडियो है वो है मंकी फ्लिप ट्यूटोरियल। सो गाइस अगर आप चैनल पर नया हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन भी दबाएं। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। लेट्स गेट स्टार्टेड। सो गाइस आज की वीडियो का फर्स्ट स्टेप है, आपको पहले नॉर्मली खड़े रहना है, उसके बाद बैठकर अपने लेग्स के पंजों पर मतलब लेग्स के पंजों पर बैठना है। सो पहला स्टेप यह है। उसके बाद सेकंड स्टेप अपना हैंड्स मूवमेंट लेना है। हैंड्स को डायरेक्ट सीधा नहीं करना है, 180 डिग्री मतलब मोड़ कर उसको रखना है। फर्स्ट स्टेप लेग्स के पंजों पर बैठना है, उसके बाद हैंड मूवमेंट करना है। सेकंड हैंड मूवमेंट करना है अपने को। उसके बाद थर्ड है हैंड मूवमेंट किया, उसके बाद अपने चेस्ट को अप करना है, मतलब चेस्ट को बाहर निकालना है। देखिए, फर्स्ट अपने लेग्स के पंजों पर बैठना है, सेकंड हैंड मूवमेंट एंड अपने चेस्ट को ऊपर करना है, मतलब बाहर निकालना है। सो देखिए इस तरह कीजिए, आप कीजिए। स्टेप को फिर से दोहराएंगे। सो गाइज अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर, और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन भी दबाएं ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूँ सबसे पहले आप तक पहुंचे। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।